नमस्कार दोस्तों, प्रस्तुत है मेरे द्वारा रचित बेबस आंसू शीर्षक से ये कविता। वर्णन पहले ही किया जा चुका है, कविता की पृष्ठभूमि क्या है तो प्रस्तुत है। जानता हूं कल तुझे जुदा कर देना है अपने आप से, सौंप देनी है एक तकदीर तेरी अनजान साथी के हाथों में, जिसके साथ तुझे तय करना है सफर जिंदगी का। तेरे जाते समय लोग रोएंगे, बिलखेंगे, पर सबसे अलग दूर एक कोने में खड़ा रहूंगा मैं। लगा दूंगा अपनी सारी ताकत सिसकियों को दबाने में, खुलकर रोने की आजादी भी मुझे नहीं, मैं पुरुष हूं। फिर लग जाऊंगा जोड़ घटाओं में, किसे क्या चुकाने हैं, पर मन खोया रहेगा अतीत की धुंधली तस्वीरों में। याद आएंगी उन दिनों की जब मेरे गालों पर तेरे नन्हे सुकोमल हाथों के स्पर्श मात्र से काफूर हो जाता था हर गम हर तनाव, तेरी एक मुस्कान से खिल उठता था मेरे दिल का मुरझाया हुआ चमन। वो तेरी तूतली जुबान की हिदायतें नसीहतें जो मेरे बचपन में कभी माँ दिया करती थी, मेरी जवानी में वो तू किया करती थी। वे यादें मुझे हंसाएंगी रुलाएंगी और एहसास दिलाएंगी बहुत आगे निकल चुका हूँ मैं उन दिनों से, बस अब तो तुझसे दूर रहना ही मेरी नियति है। नवसृजन के लिए यह दूरी भी निहायत जरूरी है, सब समझकर भी मन में तरंगे उठेंगी पर आंसू बहाना मुझे शोभा नहीं देता, मैं पुरुष हूं। किसे दिखाऊंगा घाव अपने दिल का, मैं एक बेबस पिता हूं जो अंदर अंदर रोता है, जो अंदर अंदर रोता है।